हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक छोटा सा प्रोजेक्ट बना लिया है जो कि हमारा ऑटोमेटिक स्ट्रीट लाइट का। ये जो एलडीआर है इसका लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर हम इसे बोलते हैं। जब इसके ऊपर अंधेरा छा जाएगा तो ऑटोमेटिकली हमारा ट्रांजिस्टर ट्रिगर हो जाएगा और हमारा लैंप लग जाएगा। तो इसके लिए हमने यूज़ किया हुआ एक एलडीआर, यहाँ पे 39K का एक रजिस्टर्स, 1K का एक रजिस्टर्स, यहाँ पे 33K का एक रजिस्टर्स और इधर डाला हमने हमारा एक 470 ओम का रजिस्टर्स। तो इस प्रकार से प्रोसेस काम करेगा। जब मैं इसके ऊपर अंधेरा छा दूंगा तो ऑटोमेटिकली मेरा स्ट्रीट लाइट लग रहा है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो बनता है बस।